के साथ। देखते हैं कौन सी ट्रेन ओरिजिनल आवाज़ के साथ। फोटोग्राफी एक्सप्रेस गई थी, ये कौन सी देखते हैं। 9050 9050 9050 तेजगाम 9050 तेजगाम 9050 तेजगाम इस वक्त जा रही है स्पीड में मलिर हाल्ट को अप्रोच। आज मलिर हाल्ट पे बना रहा वीडियो, मलिर हाल्ट को अप्रोच बना के जा रही है। पंजाब की तरफ रवा दवा है, ज़बरदस्त सुपर किस्म की ट्रेन है, खूबसूरत और प्यारी ट्रेन है। सफ़र बड़ा आरामदेह लाजवाब होगा। आप सफ़र करें, अपने बच्चों के साथ इंजॉय करें, इंजॉय। कितना खूबसूरत आवाज़ है, देखिए कितनी खूबसूरत।